बदलते हुए मौसम में या इवन आजकल कोरोना में कई कई बार जरा सी खांसी आती है तो इंसान डर जाता है या कुछ है। तो खांसी है, जुकाम है, दमा है, ये ज्यादातर घरों में ये बात मालूम होती है। जिनको नहीं मालूम वो ये नोट कर लें कि अगर आप अदरक के साथ हनी लें, 1-2 चम्मच और 3-4 बार लें। मैं तो इवन ये भी सजेस्ट करता हूं कि हनी, अदरक और काली मिर्च अगर आप लें तो अदरक लें और शहद लें, हनी लें, 1-2 चम्मच 3-4 बार लें दिन में। तो यकीन मानिए कि जो पुरानी से पुरानी भी जो खांसी है वो जाएगी आपकी, और आपको बहुत ज्यादा और बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा। तो इसका फायदा क्या है कि वो जो सारे के सारे जो आप सिरप लेते रहते हैं, कफ सिरप लेते हैं, और उसके जो साइड इफेक्ट्स होते हैं वो आपको नहीं होंगे। ना ही आपको कोई वो कफ सिरप का नशा करना पड़ेगा या कोई ऐसी चीज होगी, है ना। तो ज्यादा अच्छा, किसी भी कफ सिरप से ज्यादा वो है। अच्छा, अब क्या है कि बहुत सारे लोग हमारे यहाँ ऐसे हैं जिनको नींद नहीं आती है। बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, नींद नहीं आती है, मूड स्विंग्स होते हैं, हमेशा चिंता लगी रहती है या घबराहट होती रहती है। तो उन सब लोगों के लिए भी हनी जो है वो बहुत फायदेमंद है। अगर आपको ऐसी कोई चीज है तो जैसे मैंने बताया कि अगर आप रात को सोने से पहले ले लेंगे तो नींद बड़ी अच्छी आएगी। दिन में नींद अच्छी आएगी तो मतलब रात को नींद अच्छी आएगी तो दिन में घबराहट, चिंता वगैरह नहीं होगी। दिन में भी ले लें